হিন্দু বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ও ডিমাসাকে রাজ্যের সহযোগী সরকারি ভাষার স্বীকৃতি প্রদানের দাবিতে সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করল বিভিন্ন সংগঠনের যৌথ মঞ্চ শ্রীকৃষ্ণ রুক্মিণী কলাক্ষেত্রসহ তিন সম্প্রদায়ের যৌথ মঞ্চ একজোট হয়ে রবিবার স্থানীয় হিন্দি ভবনে আয়োজিত এক সাংবাদিক সম্মেলনে হিন্দি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ও ডিমাসাকে রাজ্যের সহযোগী সরকারি ভাষার স্বীকৃতি প্রদানের দাবিতে সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করা হয় এদিন বক্তব্য রাখতে গিয়ে সংস্থার কর্মকর্তারা জানান জাতীয় শিক্ষানীতি দু হাজার কুড়ি জেনেভা কনভেনশন ও ইউনেস্কোর ভারডিক্ট মতে তিনটি ভাষাকে সহযোগী সরকারি ভাষায় স্বীকৃতি প্রদানের দাবিতে দীর্ঘদিন ধরে লড়াই চালিয়ে আসছেন তারা গত তেসরা মার্চ আয়োজিত এক আলাপচারিতার পনেরো দিনের মাথায় রাষ্ট্রপতি দফর থেকে আসাম সরকারের চিফ সেক্রেটারিকে একটি লিখিত পাঠিয়ে বিষয়টি খতিয়ে দেখার কথা জানানো হয় এর পরিপ্রেক্ষিতে সংস্থা রবিবার আয়োজিত সাংবাদিক সম্মেলনে তাদের দাবি দাবিদাওয়া তুলে ধরে বরাক ও হাসাও জেলায় হিন্দি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ও ডিমাশাকে সহযোগী সরকারি ভাষার মর্যাদা প্রদানের দাবি জানিয়েছেন সরকার তাদের এই দাবি পূরণ না করলে আগামীতে জোরদার আন্দোলন গড়ে তোলার হুঁশিয়ারি দিয়েছেন তারা সাংবাদিক সম্মেলনে অখিল আসাম ভোজপুরি পরিষদের সভাপতি যুগল কিশোর ত্রিপাঠী শ্রীকৃষ্ণ রুক্মিণী কলাক্ষেত্রের সভাপতি বিধান সিনহা সুপর্ণা দুবে হরিকান্ত সিংহ রাজকুমার দুবে কাঞ্চন সিংহ ও রাজীব রায় সহ অন্যান্যরা উপস্থিত ছিলেন আমাদের টিভি मार्च 12 और उसके बाद मार्च 28 को तो राष्ट्रपति भवन कार्यालय से जो एक इंडोसमेंट आसाम गवर्नमेंट के चीफ सेक्रेटरी को भेजा गया है जिसमें हिंदी डिमाशा और विष्णुप्रिया मणिपुरी को एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में मान्यता दिए जाने का बात कहती है उसी के तहत हम बराकबेली में इन तीनों भाषाओं के जितनी भी संस्थाएं हैं हम सब एक मंच पर आकर और इसका डिमांड करते हैं सरकार से इसका डिमांड करते हैं कि हमारी भाषाओं को ऑफिशियल एसोसिएट लैंग्वेज के रूप में मान्यता दिया जाए साथ ही इंस्ट्रक्शन इन्स, ऑफ द मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन इसके तहत हमको मान्यता दिया जाए ये आज के डेट में जितनी भी पॉलिटिकल संस्थाएं हैं पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं वो हमको इसमें कहाँ तक सहयोग करती हैं हम अपने समुदाय को अपने समाज को हम फिर उसी तरफ से उसी तरफ ले जाने का कोशिश करेंगे ये सीधा सीधा इंस्ट्रक्शन है और हम अपने समाज को उसी तरफ मोड़ेंगे जो हमारे लिए सोचेगा हमारी भाषाओं को जो आगे ले जाने के लिए सोचेगा हम उसकी तरफ अपना रुख करेंगे यही बोलते हुए हम अपनी बारी को ध्यान देते द डिमांड ऑफ द डिक्लेयर ऑफ द थ्री लैंग्वेजेस बिष्णुप मणिपुरी द डिमासा एंड द हिंदी इन द थ्री डिस्ट्रिक्ट ऑफ कासारिंग हेला गांधी आई दिस ऑलरेडी वी हैव वेरी ग्रेटफुल टू द आवर ऑनर प्रेसिडेंट Uh, for our endorsement addressed uh, to the chief secretary to the government Assam to take necessary action in this regard. And we also be, uh, requesting all the concerned, our community, these three communities, that the, par the party who will work in favor of this uh, uh, demand, they will get the benefit and uh, they, they, will, uh, they will be the benefit politically. Yes, thank you. हिंदी भाषी ऑर्गेनाइजेशन इकट्ठा का ये दावी कर रहा है ये ये दावी पेश कर रहा है गवर्नमेंट को जो बिशिया मणिपुरी हिंदी और जिमाशा को एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिया जाए मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन का दर्जा दिया जाए ये कासर सर करीम साहिला गांधी और डीमाशा के लिए और इसके ऊपर जो टॉक शो हुआ पहले जो टॉक शो हुआ था मार्च तीन तारीख को हुआ था तीन तारीख को मार्च श्री कृष्ण रूपि कला क्षेत्र में जो टॉक शो हुआ था उस टॉक ऊपर राष्ट्रपति महोदय ने असम सरकार का चीफ सेक्रेटरी को बारह मार्च को में भेजा था इस तीन भाषा के को ऊपर कोई कार्रवाई कर करने के लिए उसके बाद जब हम लोग चौदह तो मार्च को मेमोरेंडम दिया था ये ये सारा संगठन मिलकर के जॉइंट मेमोरेंडम सबमिट किया था उसके बाद फिर से ये अप्रैल को भी मेमोरेंडम सबमिट किया था और अभी अभी से क्या करेगा जब हमारा मीटिंग होगा अभी सिग्नेचर कैंपेन चल रहा है सिग्नेचर कैंपेन सारा एक सिग्नेचर कैंपेन हाँ इसमें इलेक्शन का मुद्दा है तो इलेक्शन जो इलेक्शन जो पार्टी जो कैंडिडेट ये तीन भाषा के लिए काम करेगा ऐसे एश्योरेंस देगा एसोसिएट लैंग्वेज बनाने के लिए बिष्णुप्रिया मणिपुरी हिंदी और जिमासा को जो ये एश्योरेंस देगा कि गवर्नमेंट के गवर्नमेंट होने के बाद ये तीन भाषाओं का एसोसिएट लैंग्वेज का दर्जा एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा और मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन का दर्जा देने का जो वादा करेगा वो उनको ही मिलेगा क्योंकि ये सतस्पूर्त भूटान सतस्पुर वोटर में कोई दवा नहीं है जो पार्टी बोलेगा जो ये, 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 ये कैंडिडेट बोलेगा भाई यह हम जीतने के बाद ये करेगा वोटर ऑटोमेटिकली आकृष्ट हो जाएगा तो वोटर का ये तीन भाषा भाषी जो है एकटा होने से बहुत सारे वोटर हैं बहुत सारे मतलब कि मान लीजिए कि फिफ्टी हो सकता है अगर 50 परसेंट नहीं है तो थोड़ी फोर्टी परसेंट तो होगा अगर 50 परसेंट नहीं होता है तो 40 परसेंट तो बहुत परसेंटेज है ना तो सिक्सटी फोर्टी ए परसेंटेज में से ए फोर्टी परसेंट जिस जिस कम्युनिटी का वोटर है हिंदी भाषी विष्णुपा मणिपुरी और डिमासा का बहुत सारा वोटर का जो ये आपका वोट बू, मिलने का एक ही तरीका है कि अब आइए कल से तो भी आपका कल तो जो जो कैंडिडेट रहेगा वो कल ही पता चल जाएगा कैंडिडेट आओ बोलो कि भाई बिश्वि मणिपुरी हिंदी और नेपाली डीमाशा को एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज का मरजदा देंगे और मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन बनाएंगे एस पर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 और ये जनेवा जनेवा कन्वेंशन और यूनेस्को बर्थि तो हमें हमें जो जो पार्टी जो जो कैंडिडेट इसे बोलेगा ऐसे उम्मीद रखते हैं कि वो जो काल से वो अपना अपना हिसाब तो से अपना अपना क्षेत्रों में पर्टिकुलरली से निर्वाचन क्षेत्र पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्युएंसी और ये सिलचर के पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्युएंसी इसमें अपना अपना खेती करने का अपना अपना वोटर को मन आकृष्ट करने का ये अच्छा तरीका वो अगर ऐसे अगर कुछ बोले तो उसको वोट मिल सकता है